क्या आपको मालूम है इन माइनिंग ट्रक्स को एक और बड़े ट्रक पर ले जाकर ही ट्रांसपोर्ट क्यों करते हैं? असल में पहली वजह है इनका वजन। एक माइनिंग ट्रक 600 टन से भी ज्यादा भारी हो सकता है। अगर इन्हें नॉर्मल सड़क पर चलाया गया तो एक ही जगह सारा लोड आने की वजह से सड़क टूट सकती है। इसीलिए इन्हें बड़े बड़े मल्टी एक्सल ट्रक्स पर ले जाते हैं, जिनमें ज्यादा टायर की वजह से वजन बराबर बराबर बंट जाता है और सड़क डैमेज नहीं होती। दूसरी वजह है इन माइनिंग ट्रक्स का कैबिन काफी ऊंचाई पर होता है और इन्हें घूमने के लिए भी काफी ज्यादा जगह चाहिए। ऐसा ज्यादातर सड़कों पर प्रैक्टिकल नहीं है, इसलिए इन्हें एक और बड़े मॉन्स्टर ट्रक से ले जाते हैं